हाँ जी दोस्तों, कैसे मिजाज हैं। माशाल्लाह से ये परिंदे चेक करें, सारे एक ही जगह पे खा रहे हैं, कोई किसी को तंग नहीं कर रहा। ये कबूतर अपनी जगह पे खा रहे हैं और मुर्गियां अपनी जगह पर, और खरगोश जो हैं ये देखें, हर जानवर हर परिंदा अपनी जगह पर खा रहा है। देखें, इनमें भी इतना इत्तेफाक है, और हम लोग जो मुसलमान हैं और हमारे इत्तेफाक का हिसाब लगाएं तो ये देखें सारे अपना अपना चोगा चुग रहे हैं। कैसे हैं माशाल्लाह से। आप दोस्तों का कमेंट चाहिए, और कमेंट अच्छा होना चाहिए। आप दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया।